खुदा ने हंसी उसका मुकद्दर किया है, कितना हंसी खुदा ने उन्हें नाम दिया है। थोड़े से है वो शर्मीली, थोड़े से है वो शर्मीली, गाइस उन्हीं का नाम तो हीना है। जिनके लिए मोहब्बत खास है, बेशक उनका अलग ही एहसास है। नाच करती है चाहत उन पर, नाच करती है चाहत उन पर, गाइस उन्हीं का नाम तो हीना है। हीना नाम का मतलब है सूरज की पहली किरण, और ये जिससे भी दोस्ती करती है उसकी हर पल खुशियों से भर देती है, और जिससे मोहब्बत करती है उसकी पूरी जिंदगी मोहब्बत से रोशन कर देती है।